अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ सब खैर आफियत से होंगे। आज हम फ्रेंड आपके साथ एक छोटा सा एक्सपीरियंस शेयर करेंगे जो कि ऑक्सिलरी इंजन डीजल जनरेटर के मुतालिक है। तो यहाँ 2 नंबर जनरेटर लोड के ऊपर चल रहा था कि अचानक इसका एग्जॉस्ट टेम्परेचर बढ़ जाता है और आरपीएम काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं, जिससे ब्लैकआउट हो जाता है। एग्जॉस्ट टेम्परेचर बढ़ने से मैनिफोल्ड और सिलेंडर हेड के बीच में जो गैस्केट है वो लीक हो गई, उससे स्मोक लीक होने लग गया और साथ में डीजल भी आने लगा। डीजल का मैनिफोल्ड के अंदर जाना एक गैर मामूली था, जिससे हमें ये डायरेक्ट ये डाउट हुआ कि इसकी जो टाइमिंग्स है वो आउट हो चुकी है। तो टाइमिंग एरिया में वैसे ही कुछ साउंड का इशू चल रहा था, तो हम लोगों ने सबसे पहले टाइमिंग एरिया को चेक किया। टाइमिंग गियर के बेरिंग खराब थे जो रिप्लेस कर दिए। उसके बाद हम लोगों ने फ्यूल इंजेक्शन पंप खोला। तो जैसे फ्यूल इंजेक्शन पंप खोला तो वहाँ पे हमें छोटा सा फॉल्ट मिल गया। तो यहाँ पे एक छोटी सी जो चाबी लगती है यहाँ पे की वो टूट गई थी और उससे पंप की जो इंजेक्शन टाइमिंग है वो आउट हो चुकी थी, जिसकी वजह से ये सारा मसला हो रहा था। अब फॉल्ट तो हम लोगों ने पकड़ लिया, लेकिन इसके अंदर जो लगने वाली की है ये हमारे पास अवेलेबल नहीं है। एक जो हमें मिली थी वो पुरानी थी, वो भी टूटने के करीब थी, तो वो तो लगा नहीं सकते थे। तो इसके लिए फिर हमने एसएस की बार से एक नई की बनाई। की लगाते हुए पंप को वापस फिट किया। उसके बाद जब जनरेटर को लोड के ऊपर डाला गया तो इसका साउंड, एग्जॉस्ट टेम्परेचर और स्मोक सब चीजें नॉर्मल हो चुकी थी। यानी इसमें यही छोटा सा फॉल्ट था कि टूटने की वजह से फ्यूल इंजेक्शन टाइमिंग आउट हो गई और मिस फायर होने लगी, जिससे रिवोल्यूशन भी कम हो गई और एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड में ऑयल भी जाने लगा और ये ऑयल वहां पे जलने लगा, जिसकी वजह से एग्जॉस्ट का टेम्परेचर भी बढ़ गया और स्मोक भी काफी ज्यादा हो गया। तो यही सारा इसमें फॉल्ट था। तो अब तो काफी रात हो चुकी है, इसीलिए 1 घंटे तक इसको लोड पे टेस्ट कर लेंगे। इस चीज से मुतमईन हो चुके हैं कि इमरजेंसी में यूज कर सकते हैं इसको। बकिया इंजीनियर्स अपनी जेर निगरानी सुबह इसको कंटिन्यू लोड के ऊपर टेस्ट करेंगे।